पहाड़ी के पीछे डूबता हुआ सूरज आज कुछ अधिक उदास लगा। उसकी अंतिम किरणों ने आकाश को सुनहरा नहीं बल्कि फीका कर दिया। उसी फीके उजाले में मैंने अपनी अधूरी इच्छाओं को धीरे से विदा कहा। वे अब शिकायत नहीं करती, केवल शांत होकर तुम्हारे सुख की कामना करती है। रात का चांद जब बादलों के पीछे खो गया, तब एक अकेला तारा बहुत देर तक चमकता रहा। उसे देख कर लगा कि अकेलापन भी कभी कभी प्रकाश बन जाता है। जो हृदय विरह को स्वीकार कर लेता है वह टूटता नहीं बल्कि भीतर से और अधिक निर्मल हो जाता है। उसकी हर धड़कन किसी अनसुनी प्रार्थना की तरह ईश्वर तक पहुंचती रहती है। पुरानी नदी आज भी उसी दिशा में बह रही है। उसने कितने किनारे बदलते देखे, कितनी नावें डूबते और पार लगते देखी, फिर भी उसने बहना नहीं छोड़ा। मैंने उससे सीखा कि प्रेम का अर्थ लौट आने की प्रतीक्षा नहीं बल्कि अपने भीतर की पवित्रता को हर परिस्थिति में बचाए रखना है। यही सबसे कठिन साधना है और यही सबसे सच्चा संगीत। यदि कभी तुम्हारी राहों में वसंत उतर आए और फूल तुम्हारी मुस्कान के साथ खिल उठे, तो मेरी स्मृतियों की कोई परछाई उस उजाले को स्पर्श भी न करे। मेरी सारी उदासी तुम्हारे जीवन की खुशियों में बदल जाए। यही मेरी सबसे गहरी दुआ है, यही मेरे प्रेम का अंतिम स्वर है। अब जब हर रात अपने साथ लंबा सन्नाटा लेकर आती है, मैं उससे डरता नहीं। मैं उसकी गोद में बैठकर अपने टूटे हुए सपनों को एक एक कर चांदनी के हवाले कर देता हूँ। शायद वे किसी और आकाश में नए सितारे बन जाएं। और यदि ऐसा हो तो मेरी हर अधूरी कहानी भी किसी अनजाने मुसाफिर के लिए उम्मीद की एक छोटी सी रोशनी बनकर जलती रहे। यही मेरी विरासत होगी, यही मेरा मौन राग होगा और यही मेरी आत्मा का सबसे सच्चा